40th बर्थडे, 50th बर्थडे, 60th बर्थडे, ऐसा कोई बर्थडे नहीं है जो चैन से बोला हैप्पी बर्थडे पापा। पापा का है? You know now, Papa is a very busy man. We had to rush to the factory. आपको याद है 5th स्टैंडर्ड में था और माइकल जैक्सन का कॉन्सर्ट हो रहा था वहां पर मैं नहीं गया क्योंकि आपका बर्थडे था। उसी दिन को रिप्ले कर दे। एक्शन पापा। पापा 2 हफ्ते के बाद घर आता हूँ और ये पापा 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 व्हाट आपको याद है उस दिन आपने मुझे थप्पड़ भी मारा था याद है? लेकिन अब हम एक्टिंग कर रहे हैं और मैं आपको मार नहीं सकता तो क्या करूं? तूने आते ही फिर से शुरू कर दिया। मुझे लगा तू बड़ा हो गया, बैठकर बाप बेटे की तरह बात करेंगे। बट यू कॉल्ड मी मंकी। जाओ जाकर सॉरी बोल कर आओ। Get out of my house. It has been more than 24 hours since Mr. Balbir Singh was shot, but the police have not made any arrest and there is no news of the attackers. जब पहली गोली लगी तो तेरी आवाज सुनाई दी। जब दूसरी गोली लगी I realized I was alone. ये मेरा वादा है आपसे, जिसने भी पापा पर गोली चलाई अपने हाथ से गला काटूंगा। मैं अपने टबर से ਤੁਹਾਡੇ दिल, ਤੁਹਾਡਾ हौसला, ਤੁਹਾਡਾ जिगर मांगने आया। दुनिया चला दूंगा। बेटे को तू मार, घर पे बाप को मैं मारूंगा। मैंने वरुण को मार दिया। पापा बहुत काम बाकी है ना? उसको ढूंढना है, पकड़ना है, जान से मारना है।